बारिश होती है तो पानी आता है, पानी आता है तो टेंशन भी होती है। अल्लाह पाक रहमत की बारिश करे। इसके साथ मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ। अभी मेरे घर में मेहमान हैं, ये मेरे घर में मेहमान हैं। अभी इनसे मेरी इतनी दोस्ती नहीं हुई क्योंकि पहले वालों से मेरी बहुत दोस्ती थी। ये देखें, ये मेरे घर के मेहमान हैं। माशाल्लाह से अभी पता नहीं बच्चे दे निकले या नहीं अंडों में से। एक सीज़न इन्होंने बीच में मेरे से